हेलो फ्रेंड्स। तो हम आज ये है हमारा थर्ड ब्लॉग एंड हम आए हुए थे पहाड़ के ऊपर गए फ्रेंड्स घूमने। तो फ्रेंड्स हम आज जा रहे पहाड़ के ऊपर। तो ये पहाड़ के ऊपर जाने का रास्ता फ्रेंड्स के फ्रेंड्स तो मैं आपको पहाड़ के ऊपर का नज़ारा देख बताऊंगा फ्रेंड। तो ये फ्रेंड इस साइड फ्रेंड्स मेरा गांव है और पहले हम रहते थे वहाँ मेरा वहाँ वो मेरा गांव है और ये इस साइड फ्रेंड्स मेरा घर। और हम वो अपने तालाब वाला ब्लॉग देखा होगा फ्रेंड्स, तो वो हो रहा ये पहाड़ का गाइस ब्यूटीफुल नेचर्स। हमको आपको और भी चीज़ें बताएंगे फ्रेंड्स यहाँ पर। ये हमारा गांव देख सकते हो गाइस एंड ये पहाड़ के ऊपर का ब्यूटीफुल नेचर्स। वो देखो गाइस, हम पिछले ब्लॉग में हमारा वो जो वो तालाब वाला सीन ब्लॉग था वो तालाब वो रहा गाइस। यहाँ से बहुत ब्यूटीफुल नेचर है फ्रेंड्स एंड देख सकते हो फ्रेंड्स। तो यहाँ पे बारिश के टाइम जब भी ये पानी यहाँ पे भर जाता है, पानी इकट्ठा हो जाता है, भर जाता है यहाँ पे, तो बच्चे यहाँ जो मतलब जो यहाँ पे बकरियाँ चराने नहीं आते वो यहाँ नहाते भी है फ्रेंड्स। ये देख सकते हो पहाड़ू झोपड़ी देख सकते हो फ्रेंड्स। वहाँ पर भी गाइस दो झोपड़ियाँ है और यहाँ पे भी फसलों की सुरक्षा के लिए ये लोग यहाँ पर झोपड़ी बनाते हैं फ्रेंड्स। ये देख सकते हो गेहूँ की फसल फ्रेंड्स। तो अब हम घर की ओर चलते हुए फ्रेंड्स। बहुत ब्यूटीफुल नेचर था फ्रेंड्स पहाड़ के ऊपर एंड अब जा रहे हमें अपने घर पे गाइस। हेलो फ्रेंड्स, तो मैं पहले ब्लॉगिंग से पहले मैं दूसरी क्या चीज़ें करता था मैं आपको बताता हूँ फ्रेंड्स। मैं पहले कार्डबोर्ड के मॉडिफाइड ट्रैक्टर भी बनाया करता था खेलने के लिए। अभी तो ये पूरा टूटा हुआ है पर मैं इसको अब पूरा सही करके आपको दिखाऊंगा किसी फ्रेंड्स। ये है उस ट्रैक्टर की ट्रॉली फ्रेंड्स, आप देख सकते हो। और फ्रेंड्स मैं ये ऐसे घर भी कार्डबोर्ड की सहायता से बनाया करता था फ्रेंड्स, अब ये देख सकते हो। इसके बाद दो दो घर फ्रेंड्स यहाँ पे पड़े हुए हैं फ्रेंड्स। हमारा न्यू ब्लॉग आपको पसंद आया हो लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। बेल आइकन का घंटा दबाना ना भूलें। तब तक के लिए गाइस बाय।